हेलो दोस्तों। ये जो आप मेरे हाथ में रिले देख रहे हैं, ये ख़राब वाला रिले है। ये सैमसंग फ्रिज का रिले है। ये जो रिले है ये ख़राब हो गया था, इसको अभी हम चेंज किए हैं। ये नया वाला अभी हम लगा दिया हूँ। अभी फ्रिज अच्छा से चल रहा है, कंप्रेसर अच्छा से चल रहा है। तो आज आगे हम देखेंगे इस रिले में क्या क्या ख़राबी होता है। ये रिले को खोल के देखते हैं।